Prakash, please pick up the phone. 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 वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करके बताओ आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको ये रिंगटोन पसंद आई है या फिर आप भी ऐसा कौन सा रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इसे इजीली डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद जो वाले का आता है इसे ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। देखो उसका तो फायदा रहता है कि जब ये वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है, यानी कि अगर मैं सरल भाषा